सो गाइज़, अगर आप बजरी तोते पालते हैं तो आज मैं आपको अपने बजरी तोतों को हेल्दी रखने के लिए बहुत अच्छी चीज़ बताऊंगा दोस्तों। अगर आप अपने बजरी तोतों को अच्छा फूड खाने को देंगे दोस्तों तो वो हमेशा हेल्दी बने रहेंगे। और मेरा ये चैनल जिस पर आप ये वीडियो देख रहे हैं, बजरी तोतों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हमारे इस चैनल पर दी जाती है। अगर आप बजरी तोते पालने में इंटरेस्टेड हैं तो हमारे इस चैनल पर बहुत सारे वीडियो ऑलरेडी डले हुए हैं, आप जाकर ज़रूर से हमारे वीडियोज़ को देखिएगा और अपने बजरी तोतों को हेल्दी रखिएगा दोस्तों। मिलते हैं फिर से अगले इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू गाइज़।